एक दिन एक शरारती बिल्ली और एक भोला कुत्ता पार्क में मिले। बिल्ली ने मजाक करने के लिए कुत्ते से कहा, देखो, पेड़ पर जादुई दूध उगता है। कुत्ता हैरान होकर पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने लगा और तभी धड़ाम, वो गिर गया। बिल्ली जोर जोर से हंसने लगी। कुत्ते ने गुस्से में कहा, तुमने मुझे बेवकूफ बनाया। फिर कुत्ते ने भी चालाकी दिखाई। उसने कहा, अरे अरे बिल्ली, पीछे देखो, तुम्हारा पसंदीदा मछली वाला आया। बिल्ली तुरंत पीछे मुड़ी, लेकिन वहां कोई नहीं था। अब कुत्ता हंसने लगा और बोला, मजाक सबको आता है। दोनों हंसने लगे और अच्छे दोस्त बन गए। लाइक और सब्सक्राइब करीन ऐसी फनी स्टोरीज के लिए।